अस्सलाम वालेकुम। मैं मोहम्मद सलमान और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल इन सलमान ब्लॉग्स। आज हम आपको विज़िट करवाएंगे अपने शेड का और अपनी टीम से भी मिलवाएंगे। मेरा जो सिस्टम है ये आप देख रहे होंगे कि ये इस टाइम चल चुका है। ये एग कन्वेयर है। ये जो अंडा है ये देखें कितनी तेज़ी से शेड के अंदर से आ रहा है। स्पीड देखें। ये जो है बिलाल साहब लगे हुए हैं काम को। ये आप देखें ये है डबल जर्दी अंडे, जंबो अंडे, जिसे आप कहते हैं कि ये बतख का अंडा है। बतख का नहीं होता, बेसिक ये भी मुर्गी का होता है, लेकिन इसके अंदर डबल जर्दी होती है। इसका साइज़ जो है वो बड़ा होता है। ये है ब्रोकन अंडा, जो डैमेज हो जाता है वो फिर दूसरे अंडे में हम नहीं लगाते, उसको जो है वो अलग से रखते हैं। ठीक है जी, ये है टेबल सिस्टम। इस पे जो है अंडा जमा करते हैं। ये आ गए जी कुकी पलवान। फ्लैश लाइट ऑन कर देते हैं, देखते कितना प्यारा मंजर है। जिया साहब, दूंगा सरकार, बालू नाई, गुजर पहलवान, आकाश जतोई। ये देखिए एक पहला अंडा आ रहा है। ये वाला ये जो है वो साफ अंडे में शामिल नहीं करते, ये कचरा है, ये अलग कर देते हैं। ये एग रूम में प्रोडक्शन जो है अभी रखना शुरू की है। सारा अंडा जो है इधर आहिस्ता आहिस्ता जमा होता जाएगा। गर्मी बहुत ज़्यादा है, पंखे धड़ाधड़ चल रहे हैं। ये है चीज़, ये है जी हमारा फीड रूम। देखें कितने प्यारे मनाजिर हैं। ये बाहर का मनाजिर है। ये एक दरख्त लगाया था मैंने अनारों का, ये मुझे बहुत प्यारा है। इसके अनार जो है इस टाइम फल लगा हुआ है, तैयारी हो रही है। उम्मीद है कि इस बार जो है हम अनार खाएंगे। पिछली बार मेरे अनार चोरी हो गए थे। ये मेरे हाथ का लगा हुआ पौधा है, बहुत अच्छा ग्रोथ है। देखें कितनी ज़्यादा हवा चली हुई है और हवा का शोर भी आ रहा होगा आपको मोबाइल में। देखें ये पैड सिस्टम है, कूलिंग सिस्टम है। ये जो है अंदर का टेम्परेचर मेंटेन रखता है। ये मेन हाउस है, इसमें जो है डस्ट काफ़ी ज़्यादा आ गई, इसकी सफाई होने वाली। वो सामने जामुन के दरख्त लगे हुए हैं, उसके नीचे जो है वो पुदीना है। ठीक है, ये हमारा शेड का सिस्टम है। ये डिप लगी हुई है, इसमें हम पानी डालते हैं केमिकल वाला, कि बाहर के जो जरासीम है वो शेड में ना जा सके। यहाँ से आपने इंटर होना है ऐसे। ये देखें ये पैनल रूम, वो जो मैं आपको पैड सिस्टम बता रहा था। ये देखें ये टाइमर पे सेट है ऑटोमेटिक। तो यहाँ पे जो है इसका टाइमर लग चुका है और सिस्टम शुरू हो चुका है। अब हम आ चुके हैं शेड के अंदर। वो देखिए ऊपर से आपको पानी नज़र आ रहा होगा कि कैसे स्पीड से, कितनी स्पीड से जो है वो पानी नीचे को आ रहा है। तो देखें ये है हमारा पैड सिस्टम, कूलिंग सिस्टम। ये कूलिंग के टाइम पे वर्क करता है। ये हमारा अंडे वाला सिस्टम जो है ये चल रहा है। अंदर माशाल्लाह सफाई देखें कितनी प्यारी सफाई है। ये चेयर पड़ी है जहाँ पे मैं बैठता हूँ। आप भाई सपोर्ट करेंगे तो कोई मोबाइल अच्छा लेंगे। मोबाइल का रिज़ल्ट कम है और फोकस नहीं सही करता, चीज़ों को दिखाता नहीं है। ये है हमारे काला ब्रांड, जिसके लिए हमने क्रीम तैयार की है, जिसे अब हमने चिट्टा बनाना है। ये सारे शेड के मनाज़िर है। शेड माशाल्लाह हमारा बहुत साफ़ सुथरा है। इसकी हम जो है बहुत हिफाजत करते हैं। सफाई देखें, नीट एंड क्लीन, कोई कचरा नहीं आपको नज़र आएगा। ये है हमारी मुर्गियाँ, मुर्गियों से मिले। वो देखें वो नज़र आ रहा है, वो वाटर वाला सिस्टम है, पानी वाला। ये जो निपल नज़र आ रही है ना, ये इसको जितनी बार मुर्गी प्रेस करेगी उतने पानी के कतरे आएंगे और ये पानी पिएगी। ठीक है, ये इसका खुराक का निज़ाम है। ये आगे आप देख सकते हैं, ये सारी खुराक पड़ी है, सारी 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 सारी। ये सारे अंडे पड़े, अंडे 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 अंडे। जहाँ तक आपकी नज़र जाएगी आपको अंडे ही नज़र आएंगे। ये कूलिंग पैड जो है इस टाइम चल चुका है। ठीक है, ये जहाँ तक आपकी नज़र जाएगी ना, ये सारी सारी मुर्गी है, सारी। ये देखें, मैं आपको कैमरा थोड़ा ऊपर करके दिखाता हूँ। ये देखें ये अंडे देखें। ये आवाज़ तो मेरी नहीं आएगी, अंडे आपको दिखाता हूँ कि कितनी स्पीड से मूव कर रहे हैं। ये देखें
ऊपर से नीचे तक आपने नोट किया होगा कि सफाई जो है वो कमाल है। ये देखें, ये जो हमारा अंडा है ना, ये वहां से शुरू हुआ था, वो ऊपर से वो स्टेप सबसे पहले चला, फिर उसके बाद ये स्टेप चला, अब ये चला, फिर ये स्टेप चला, अब जो है ना ये लास्ट वाला स्टेप ये चल रहा है, ये वर्किंग कर रहा है। देखें ये अंडा आ रहा है सारा इस साइड से, देखें ये ऑटो सिस्टम है सारा, कितना ज्यादा जो है अंडा आ रहा है एक ही तादाद में। यहाँ से जो है ये आउट हो रहा है, ये बेल्ट चल रहे हैं, ये चल रहा है साथ, ये जो है आगे जा रहा है, वो जो आपको एग रोल नहीं दिखाया, ये सारा अंडा जो है इस टाइम टोटली उसी तरफ जा रहा है। मजीद मैं आपको दिखाता हूँ फिर आगे कि ये जो है ये कन्वेयर, ये वाली ये जो नीचे पड़ी है, इसको ऊपर कैसे लेके जाते हैं। ये देखिए ये खत्म हो रहे हैं अब अंडे हमारे ना सारे, ये 3-4 रह गए हैं, थोड़े से रह गए हैं, ये पीछे रह गए हैं। ये देखिए इसी हिसाब से जो है ये सारी प्रोडक्शन हमारी कलेक्ट हो जाती है। ये भी खत्म हो गए हैं, अब ऐसे हम चलते जाएंगे। ये आ गए, ये सारे इस चैन के ऊपर आ गए, वो लास्ट पे भी 3-4 रहते हैं, वो भी आ रहे हैं। ये चीज, ये देखो ये हमने सारे उठा लिए, इधर रख दिए। यहाँ पे लगा हुआ है इनका पैनल सिस्टम, ये जा रही है जी अंडों वाली मशीन ऊपर। ये देखें स्टेप बाय स्टेप इसने जी है, ये दूसरे स्टेप पे आ गई है, ये ऑटो ही है, इसने ऑटो जाके ऊपर खुद ही बंद हो जाना। ये चैन के जरिए जो है ऊपर जा रही है आस्ता आस्ता, वो मोटर लगी हुई है, वो इसे ऑपरेट करवा रही है। ये आस्ता आस्ता जो है ऐसे ही स्टेप बाय स्टेप ऊपर पहुंच जाएगी, ऊपर जाके जो है इसने स्टॉप कर देना, ऊपर जाके खड़ी हो जाएगी। फीड जो है वो भी ऑटो चलती है डेली बेस पे। पैड देखें नीचे से खुश्क है, ऊपर से गीला हो रहा है, पानी आ रहा है, ये टेम्परेचर मेंटेन करते हैं। ये आस्ता आस्ता जा रही है ऊपर। ये आ गया शेड के अंदर का माहौल, इधर देखें मुर्गियां एंजॉय कर रही हैं, फीड खा रही हैं, इधर देखें इधर भी मुर्गियां एंजॉय कर रही हैं, फीड खा रही हैं। आगे चलते आए यहाँ पे देखें ये टेम्परेचर सेंसर लगा हुआ है, 25 टेम्परेचर है, ठीक है। बाहर जितना भी हो, अंदर आपने माहौल जो है वो मुर्गी को अच्छे से अच्छा देना है। ये टेम्परेचर सेंसर है वो ऊपर लगा, ये सारा सेटअप जो है ये ऐसे ही ऑपरेट होता है। इंशाल्लाह फिर आपको दिखाएंगे कि इसका जो वो मनोर वाला सिस्टम होता है वो कैसे होता है, और डेली के कितने अंडे देती हैं और कहाँ पे सेल करते हैं। चलें आज के लिए इतना ही, इंशाल्लाह मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में। हमें दुआओं में याद रखिए और ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करिए। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।